नमस्कार दोस्तों, सभी को जय सिया राम। मैं देवाशीष नायक और मेरे चैनल देवाशीष नायक ब्लॉग्स में आप सभी का स्वागत है। और अभी सुबह के करीबन 5 बज रहे हैं और हम लोग स्टेशन आ चुके हैं। आज हम लोग जा रहे हैं, श्रुति, मैं और बाबू तीनों जा रहे हैं आज चाकुलिया। तो हम लोग अभी मालिमरुख की स्टेशन पर हैं और कोई भी लोग यहाँ पर है नहीं मौजूद। ये देख सकते हैं पूरा स्टेशन खाली, काउंटर में भी लोग नहीं। और अभी तक अनाउंसमेंट भी नहीं हुई है ट्रेन। हम लोग 4:30 बजे वाली ट्रेन में हम लोग जाने वाले थे, लेकिन अभी तक वो आई नहीं है। ये देख सकते हैं काउंटर, जो कि अभी बंद है। कब खुलेगी पता नहीं। हम लोग अभी तक टिकट नहीं लिया। मित्रों, अभी हम लोग जा रहे हैं झाड़ग्राम के लिए और ट्रेन आने वाली है, देखिए। और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पर आ रही है चाईबासा से जो ट्रेन आती है। अभी फिलहाल हम लोग पहुँचने वाले हैं। इधर आएगा रे, 1 नंबर में आएगा। और कुछ देरी के बाद ट्रेन आने वाली है, तो हम लोग जा रहे हैं। और ये लोग जा रही है सिनी में, आ जाओ। राधे, ये लोग जा रही है सिनी ट्यूशन के लिए और हम लोग जा रहे हैं झाड़ग्राम। और ये देखिए ट्रेन आ गई है चाईबासा मेमू। इसमें तो खाली रहेगा ना, महिला बोगी उठना ही नहीं ना, फिर दिक्कत है। यहीं पर बैठते हैं अभी हम लोग। चलो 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 चलो। ये देखिए पूरा ट्रेन खाली है। हम लोग गाड़ा देखते हैं, इसमें जाएंगे, उसके बाद वहाँ से चेंजिंग करना होगा। तो बैठ जाओ यहाँ पर, कहीं पर भी बैठो, कोई दिक्कत नहीं है। ये श्रुति डुप्लीकेट आ गई है। श्रुति नहीं है। आज छोटू का फर्स्ट जर्नी है, कभी भी ट्रेन में बैठा नहीं है, आज पहली बार जा रहा है। ओए छोटू, काय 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 करते रे छोटू? ट्रेन टा चलो रे बेटा। डर भी रहा है। हाँ, सर्दी लगी है। ए बटे हवा कम मारी है। हाँ बेटा, हाँ जरा कैसे देख रहे। चलो यार, लोग जा रहा है ट्यूशन अपना। बाय बाय सबको। किसका? तो इधर बैठोगे क्या? बैठो। और हम लोग सीनी पहुंच चुके हैं अभी। बाबू और गौरी बाय बाय कर दे रही है उसको, और श्रुति साथ में। लोग ट्यूशन जा रही है और हम लोग चलेंगे अपना डेस्टिनेशन में। और हम लोग तो बैठे हुए हैं अभी। हमको लगता है वो ट्रेन हम लोगों को नहीं पहुंच पाएंगे, छूट जाएगा थोड़ा देर में। पूरे देखिए श्रुति कैसे नाश्ता कर रही है। हम उसको लाए पिए थे आलू चॉप, और वो खा रही है बाबू का, क्या बोलते हैं इसको, कटोरा में। गुड्डू बा, गुड्डू, गुड्डू। अभी हम लोग आदित्यपुर पहुंच चुके हैं। ये देखिए आदित्यपुर का स्टेशन है। और ये इसके बाद हम लोग टाटा पहुंचेंगे। और टाटा पहुंचने के बाद देखेंगे कि कौन सा ट्रेन हम लोग को मिलती है। हमारे पास 2 ऑप्शन है। पहला तो ऑप्शन है कि लोकल ट्रेन में जाना होगा, पीछे आ रही है। और दूसरा जो है वो शालीमार कुर्ला एक्सप्रेस जो है, इसमें जाना होगा। लेकिन वो भी अभी CKP में है। ये आदित्यपुर का स्टेशन है। बाबू देखिए उठ चुका है, सोया हुआ था, वो उठ चुका है। और ये आदित्यपुर का स्टेशन, लोग यहाँ पर आ रहे हैं।
और ये है जमशेदपुर का जुगसलाई मार्केट। और अभी टाटा नगर स्टेशन पहुंच रही है ये ट्रेन, और यहाँ तक हम लोगों का अभी का सफ़र था। और इसके बाद हम लोग फिर झाड़ग्राम के लिए दूसरा ट्रेन पकड़ेंगे, जो कि अभी आई नहीं है, पीछे पीछे आ रही है। और ये देखिए टाटा नगर का स्टेशन है। टाटा नगर स्टेशन पहुंच चुके हैं, जो कि हम लोग का झारखंड का एक प्रसिद्ध जगह है। यहाँ पर टाटा नगर में प्रसिद्ध टाटा स्टील कंपनी है, इसके लिए यह प्रसिद्ध है। साथ ही एक झारखंड का फेमस जगह है, जमशेदपुर से जाना जाता है टाटा नगर स्टेशन का बोर्ड। अभी टाटा नगर स्टेशन पर हैं और यहाँ से वेट कर रहे हैं हम ट्रेन का, व्यक्ति और बाबू दोनों। और थोड़ी देर के बाद ट्रेन आने वाली है, इसका हम लोग वेट कर रहे हैं। और हम लोग आ चुके हैं 2 नंबर प्लेटफॉर्म पर, और यहाँ से हम लोग की ट्रेन आने वाली है। और वो ट्रेन अभी जस्ट आने वाली है, और यहाँ से हम लोग जाएंगे फिर झाड़ग्राम के लिए। ये देखिए बाबू और हम साथ में बैठे हुए हैं। ये ट्रेन आ रही है लोकल, हम मालीमुरुख की तरफ से ही आती है, लेकिन क्या है कि इसमें थोड़ा सा भीड़ रहती है, इसलिए हम लोग आ गए पहले वाला ट्रेन में। तो ये ट्रेन आ रही है, ये खड़गपुर तक जाएगी। फाइनली हम लोगों का सीट मिल चुका है, बस सब भीड़ है यहाँ पर, देखिए। और मैं यहाँ पर बैठा हूँ। और अभी हम लोग घाटशिला पहुंच चुके हैं, और 60 किलोमीटर अभी बाकी है। तो फिर हम लोग चाकुलिया पहुंचे वाला है। यहाँ जो खास बात है, यहाँ पर ये जो बांस है, ये बांस यहाँ पर बहुत अधिक मिलती है। जितने भी पेड़ देख रहे हो, ये बांस का पेड़ है, बहुत ही सुंदर लग रहा देखने में। और यहाँ का जो बांस है हम लोग का, जैसे कि उधर ये बांस मिलती नहीं है, जमशेदपुर से लेकर चौधरपुर, तो यहाँ के बांस का बहुत ही ज़्यादा डिमांड रहता है, और टेंट वाले यही बांस को यूज़ करते हैं। आप देख सकते हैं। हम लोग चाकुलिया स्टेशन पहुँच चुके हैं। देखिए चाकुलिया इस तरफ भीड़ रहे हैं, क्योंकि प्लेटफॉर्म इधर है। जल्दी हम लोगों का डेस्टिनेशन पहुंचने वाला झाड़ग्राम, और मैं और बाबू लोग हालत बहुत ख़राब है, और पहुंचने वाले हैं हम लोग। 4 बजे से उठे हुए थे, और अभी हम लोग पहुंचने वाले हैं। ये देखिए भीड़ देख सकते हो आप, सब यहीं उतरेगा लग रहा है। और इधर बाबू मेरे पास आने के लिए, भीड़ देखिए, भीड़ झाड़ग्राम पर इतना ज़्यादा भीड़ है कि बोलिए मैं। श्रुति पकड़ी हुई है झोला, और हम लोग यहाँ पर ऐसा इतना ज़्यादा भीड़ है कि थक गया क्या। ये बड़ी गर्मी है इतना, और हम लोग टोटो में बैठ चुके हैं। ये कभी गया नहीं है इसमें टेम्पो में, इसका फर्स्ट टाइम हर चीज़ हो जा रहा है। और हम लोग चले हैं अभी डॉक्टर के पास। मिठाई बहुत सस्ता है। क्या? मिठाई तो बहुत सस्ता है। कितना है, कितना? कौन बोला? लेके जाएंगे क्या?
फल दुकान बहुत है ना यहाँ पर। यहाँ तो फल दुकान बहुत अधिक देखने को मिलता है ना। ज्यादा हाँ? अच्छा अच्छा मिठाई यहाँ पर मिल रहे हैं 10 रुपये में। और ये देख लो थोड़ा सा जाम लग रहा है मुझे। तो फर्स्ट टाइम हम लोग आ रहे हैं झाड़ग्राम और बहुत काफ़ी फेमस जगह है ये बंगाल का। नहीं खा रहा है? हाँ बा है नहीं खा रहा बा। बंगाल पुलिस है, ममता बनर्जी का पोस्टर लगा हुआ है। तो ये देख सकते हो आप लोग तृणमूल कांग्रेस का पूरा एकदम, और भाजपा का भी यहाँ पर झंडा दिख रहा है। नए जगह में आना काफ़ी अच्छा लगता है देख के, और काफ़ी सुंदर प्लेस लग रहा है। यहाँ से डॉक्टर का घर कितना दूर है हम लोगों को तो पता नहीं है, बट 15 से 20 रुपया भाड़ा ले रहा है। हम लोगों को तो 20 रुपया बोल दिया है। इन लोगों को बगल में जो बैठा है उन लोगों को 15 रुपया बता गया। यानी कि नए लोगों को यहाँ पर ठगा जाता है। काफ़ी भीड़ भाड़ वाला क्षेत्र है। बसें देखें यहाँ पर, बंगाल की बसें, और एबीपी का झंडा भी यहाँ पर है, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का। यहाँ सबसे ज़्यादा टोटो चलती है मुझे लग रहा है। एक भी ऑटो नहीं दिख रही है, लेकिन टोटो यहाँ पर बहुत सारा नज़र आ रहा है। खास करके इस टाउन में अधिकतर टोटो ही नज़र आ रहे हैं, और हम लोग भी टोटो में बैठे हुए हैं। चलो भाई इसको दो ना, हम पकड़ लेते हैं। चलो चलो चलो, हम लोग आ चुके हैं अभी। हाँ यही कहीं रहेगा, सामने ही बोला, सामने है जी पूरा। 3 नंबर रूम में है। कहाँ पर यहीं पर डॉक्टर बैठता है क्या? अच्छा लगा इतना जल्दी जान। अभी हम लोग डॉक्टर को दिखाने के बाद हम लोग जा रहे हैं टेस्ट करवाने। और बाबू यहाँ पर खेल रहा है, और बिना भी कुछ हुआ नहीं है। लोग सुबह से निकले हैं बस ऐसे ही, डॉक्टर घर वगैरह दौड़ ही रहे हैं हम लोग। जो नाश्ता किए से सुबह में बस वही है, और अभी कुछ किए नहीं। और हम लोग चल चल के आगे, यहाँ पर सामने ही था, और उधर से जब घुमा के लेके जा रही थी तो हम लोगों से 20 रुपया करके ले लिया। तो हम लोग क्या किया कि उधर से ओवरब्रिज के नीचे से आ गए हम लोग, और थोड़ा सा मेहनत लगा, लेकिन हम लोग पहुँच चुके हैं यहाँ पर स्टेशन। और हम लोग जाएंगे थोड़ा सा खाने के लिए भी, क्योंकि बहुत ज़्यादा भूख लग रही है हम लोग को। ये झाड़ग्राम का स्टेशन है।